नमस्कार, आप देख रहे हैं आई माई न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ श्याम कुशवाहा। इस वक्त मैं हूं चाणक्यपुरी डबरू सर्कल के पास। जैसे आप देख रहे हो यहां पे बारिश चालू हो चुकी है। जैसे हमने आज दिन में बताया था कि माहौल बादल बहुत छाए हुए हैं और आज देखो रात के अभी 10:50 हो रहे हैं और बारिश चालू इधर हो चुकी है। बादल गरजने के साथ साथ में जोरदार यहाँ पे बारिश भी हो रही है। अभी 1 घंटे से कंटिन्यू यहाँ पे बारिश हो रही है और बहुत अच्छी बारिश हो रही है, जिसकी हमें इंतज़ार था कि बारिश होने की। बहुत ज़ोरदार गर्मी थी, इसकी वजह से बहुत लोग परेशान थे, लेकिन अब थोड़ी सी ठंडक का महसूस हो रहा है। 1 घंटे से लगातार बारिश चालू है, देख सकते हो आप इस वीडियो में। बारिश अभी टमटमाती हुई चालू है और 1 घंटे से बहुत ज़ोरदार बारिश हो रही है इधर। ऐसी ही न्यूज़ देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।